प्लीज मेक योर वीडियो ऑन एंड हैव अ चैट विद मी फॉर 1 to 2 minutes टाइम. या आई कैन सी यू आदित्य बोस, वेर आर यू फ्रॉम आदित्य? कोलकाता. कोलकाता कहाँ से? एयरपोर्ट के पास. एयरपोर्ट के पास, दमदम के पास. ओके फाइन, थैंक यू वेरी मच. कैन एनीवन एल्स स्विच ऑन द वीडियो एंड हैव अ चैट विद मी? आदित्य कैन टर्न ऑफ योर वीडियो. Yes, anyone else? I cannot see anyone. Yes, many. Good evening, sir. Yes, Simran, I can see you. Simran, where are you from? Simran? Good evening, sir. So I am from Jharkhand. Jharkhand, very good. Thank you very much. Sraman, sorry. Thanks, sir. Good evening, sir. Good evening. From where? Sir, I'm from Kolkata. Kolkata, which place? The Toliganj. Toliganj, oh, fantastic. Ashok Nagar, yeah, Ranikoti. Yes, sir. I live very near to Ranikoti. I live in Kudghat. ओके वेरी गुड. घाट की तरफ और थोड़ा आगे. ओके आशीष, यू हैव स्विच्ड ऑफ योर वीडियो. आई डोंट नो व्हाई. आहानदीप, यू आर फ्रॉम व्हिच प्लेस? आहानदीप. यस सर, आई एम फ्रॉम हावड़ा. इट्स नियर बाय कोलकाता. ओके थैंक यू. श्रमन. यस सर. फ्रॉम व्हिच प्लेस? सर आई एम फ्रॉम खड़दा नियर कोलकाता. ओके अस्मिता, यू आर फ्रॉम व्हिच प्लेस? अस्मिता सरकार. कैन आई फिल माय पर्सनल ईमेल आईडी? Any mail ID you can give. No, not an issue. Sir, Asmita, I'm from Asansol. Asansol, thank you very much. Ashutosh Jha, which place? Ashutosh Jha. Can you hear me? Rohit. Yes, sir. I'm from Bihar, sir. Bihar, Madhubani. Rohit Bhattacharya. Yes, sir. So I'm from Kolkata, Shodhpur, sir. Okay, yeah. Samyandeep. गूगल फॉर्म टू माई अटेंडेंस. फ्रॉम विच प्लेस? आसनसोल, वेस्ट बंगाल. Asansol, West Bengal. Okay, very good. Arya Sipra, from which place? I'm from Patna, Bihar. Patna, Bihar. Fine. Thank you. Samya Sun. Samya Sun. Yes, sir. Which place? I'm from Kolkata. Kolkata. Kaun sa place Kolkata ka? Sir, Moulali. Moulali, Sialda. Okay, I know that place. Sahir, from which place? Assam. Assam, okay. Kausal Singh. Ritha, from which place? Sir, Durgapur. Okay, fine. Thank you. Ravi Prakash. Good evening, sir. This is Ravi Prakash. I'm from Delhi. Okay, thank you. Delhi ka kaun sa place mein ho aap? Sir, it's basically it's called Indrapuram. It's near Noida region. Okay, yes, sir. Yes, sir. Priyadarshini, which place? सर, I'm from Kolkata. कोलकाता से बहुत लोग हैं. नहीं, विश्व ज्योति अभी कोलकाता से हैं? सर, आई एम फ्रॉम ओडिशा. ओडिशा, ओह यस सर. ओडिशा कोट हो? सर, कटक रो. वेरी गुड, कटक रो पिला मर अच्छा दिया कौन? संदीपन, विच प्लेस यू आर फ्रॉम? उन्नगर सर, नियर कोलकाता. ओके वेरी गुड. गुप, हिज नेम इज गुप्पिल, GUPIL. Okay, fine. Thank you, guys. So we'll have a personal interaction in all the classes. We'll meet. अभी सारे स्टूडेंट को इंट्रोडक्शन करूंगा तो टाइम चला जाएगा. So please turn off your video because there might be disturbances. Evening time है, बहुत डेटा जाम है. I also have turned off my video. Let me guys tell you. Let me introduce myself. I am Dr. Deepak Raut. I've done my MBA, PhD, LLB. I've been teaching for aptitude and logical listening for last 23 years. I've been teaching since 1999-1998. 23 years of experience in aptitude and logical listening. One photograph you are just seeing in the slide. Can you see the screen, all of you? Please respond in the mic. Sir. This is the auditorium where I was teaching, like, you know, long back. I've joined KIT 10 years ago. I know much about Kolkata because I was there in Kolkata for 9 to 10 years. I was teaching in an institute for CAT training.
Guys, this is my mail ID. You can ask me any questions on this mail. This is my phone number. Many students form group, WhatsApp group nowadays. Apti special WhatsApp group. Can anyone of your batch make a special Apti group 5A, Apti group 5B? Two WhatsApp group. And you can add me so that you will get all the information in WhatsApp group. There is a Telegram group. So no need to form Telegram group. We'll make two groups. One is Apti group 5A, Apti group 5B. So can anyone please volunteer and add me? This is my number, 7882646. I'm going to discuss a lot of things in this class today. Am I audible clearly? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Fine. Thank you very much. Guys, let me tell you, aptitude is required for all the exams. Placement mein aptitude zarurat hai. Dekho, aptitude, when I say only aptitude, उसमें तीन चीज आएगा. ओनली एप्टीट्यूड अगर मैं बताऊंगा, इसमें एप्टीट्यूड क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड आएगा, लॉजिकल रीजनिंग आएगा, वर्बल एबिलिटी इंग्लिश आएगा. तीन चीज आएगा. एक क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड मतलब जो मैं पढ़ाऊंगा आपको, नंबर्स, न्यूमेरिकल एबिलिटी जो बोलते हो आप, दैट इज क्वांटिटेटिव. प्लेसमेंट में आता है, कैट अगर आप देंगे वहां पर भी आता है, एसएससी में आता है, राइट. बैंकिंग एग्जाम में भी एप्टीट्यूड आता है, हर जगह एप्टीट्यूड. यूपीएससी अगर आप देंगे वहां पर भी एप्टीट्यूड, गेट में भी एप्टीट्यूड, 10-15 क्वेश्चन. तो एप्टीट्यूड आपको छोड़ के जाने वाला नहीं है. कोई भी कंटेंट टेस्ट दें आप अभी से, उसमें एप्टीट्यूड और लॉजिकल रीजनिंग रहेगा, राइट. बिकॉज इट टेस्ट योर न्यूमेरिकल एबिलिटी और प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स, राइट. लॉजिकल रीजनिंग में आपको कॉम्प्रिहेंडिंग एबिलिटी, आप कितना समझ सकते हैं जल्दी, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन जो होता है, आप कितना जल्दी पढ़ के समझ सकते हैं, एंड लॉजिकल स्किल्स कितना है, राइट. ये सब जरूरत है. मैं आपको एक टेस्ट दे रहा हूँ, एक सिंपल क्वेश्चन है, 1 मिनट में आपको सॉल्व करना है. The question will appear in your screen now. I'm giving 1 minute time to solve this question. 393 student present here. 1 minute, your time starts now. Please mark the correct answer. 1 minute time. Correct answer. The answer. Okay, don't tell the answer in the mic. Don't tell the answer in the mic. Plus, please mark the answer. Don't tell the answer in the mic. Mute yourself. All of you, please mute yourself. 30 seconds gone, 30 seconds left. 150 students have answered so far out of 397 students. Galat hoga, koi problem nahi. This is just to let you know, kaise question aata hai, kaise answer hota hai, aap kya samajhte hain. Ye sabke bare mein ye question hai. 1 मिनट हो गया है, बहुत सारे स्टूडेंट आंसर नहीं दिए हैं. मैं आपको 15 सेकेंड और दे रहा हूं. आउट ऑफ 400 स्टूडेंट्स 100 स्टूडेंट लेफ्ट. 1 मिनट 30 सेकेंड हो गया है. 15 सेकेंड और दे रहा हूं. ऑल ऑफ यू प्लीज ट्राई टू आंसर. गलत होगा तो चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है. मिनट 30 सेकंड हो गया है, 15 सेकंड मोर, 2 मिनट्स दे देता हूं. चलो सॉल्व करो. जो लोग नहीं किए प्लीज मार्क द आंसर, व्हाट एवर यू नो प्लीज मार्क द आंसर. गलत होगा नो प्रॉब्लम. आई एम एंडिंग द पोल इन 5 सेकंड्स लेफ्ट. 2 मिनट होने वाला है. 5 सेकंड्स. 1 2 3 4 5. Ending the poll. So nobody will be able to submit right now. I'm sharing the result. The result is in your screen right now. The majority, 175 students out of 375 students mark the answer is telling 24, which is not correct. Majority is telling 24, which is not correct. The second majority is 84 students, that is telling 12, which is also not correct. Third majority is 60, none of these also not correct. Fourth majority is 23, which is also not correct. The correct answer is 11. That is given by 22 students only. Don't worry about it. Like this kind of questions are asked in the exam. I'll give you the answer. इसको मैं permutation में पढ़ाऊंगा आपको. आज मैं permutation नहीं पढ़ाने वाला हूँ. KIIT में 4 letter है. 4 letters can be arranged in 4 factorial, but इसमें 2 letter alike है. So 2 factorial divide करेंगे. KIIT में जो 2 letter alike है, KIIT ये जो alike letters है, उसको divide करते हैं. तो 12 अगर बोल देते तो आप क्लोज होते आंसर में, बट 12 इज ऑल्सो नॉट अ करेक्ट आंसर. 12 बोले हैं करीबन 84 स्टूडेंट्स.
Correct. 12 minus 1 होगा, 11 is the correct answer. Why? Because this is asked how many new words can be formed. Because you have 12 words बनेगा, उसमें kit is a word also. उसको new word नहीं है. This is already a word. This is because of this new word, the answer will be 11. इस तरह का क्वेश्चन आपको पूछा जाता है जो कि डिफिकल्ट नहीं है. Are you understanding? Please respond to my bike. Yes, sir. Yes, sir. Is it too difficult? Is it too difficult? कि आपको बहुत difficult लगा ये क्वेश्चन? No, sir. तो ये आपको क्वालिटेटिवली इसलिए आता है कि टू टेस्ट योर मेंटल अलर्टनेस. आप कितना अलर्ट है, बट कितना क्वेश्चन को समझते हैं. प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी, आपको कंसेप्ट जब पता है नहीं है, परम्यूटेशन का कंसेप्ट आपको पता है नहीं है, जैसे कि टू फैक्टर जो डिवाइड करते हैं आप भूल गए, राइट. और आप डीलिंग विद नंबर्स, मेंटल अलर्टनेस मतलब वो जो न्यू वर्ड लिखा गया है वो अगर आप नहीं पढ़ेंगे तो आपका आंसर गलत हो जाएगा. कैलकुलेशन जल्दी होना चाहिए. प्लीज म्यूट ऑल ऑफ यू. I am muting all of you. So you can unmute yourself. Number मतलब practice करना है आपको, जल्दी calculation करना है. So analysis मतलब data analysis और accuracy, ये सब जब आपका test होगा data interpretation में. So these five things are required to solve questions correctly, right? Accuracy भी चाहिए. That's why this aptitude and LR सब में आता है. देखो, these are the IT companies. बहुत सारे आपको तो electronic के student है, but अभी आजकल बेसिक ज्यादा IT companies आ रहे हैं. Electronics की company आएंगे, बट मोस्ट ऑफ द कंपनीज आर आईटी कंपनीज. ये सारे कंपनीज आपका कैंपस विजिट करेगा या ऑनलाइन टेस्ट होगा इसके लिए. आईटी कंपनीज में सीमेंस और बहुत सारे कंपनीज आते हैं. यस, प्लीज फिल द फॉर्म. समवन हैज, प्लीज राइट डाउन योर रोल नंबर अगेंस्ट नेम एज योर लॉगिन आईडी. गाइस, लेट मी जस्ट इन्फॉर्म यू रिगार्डिंग दिस. ये आईटी कंपनी का टेस्ट कौन कंडक्ट करता है? ये लोग खुद टेस्ट नहीं कंडक्ट करते हैं. कौन टेस्ट कंडक्ट करता है? उनके लिए टेस्ट कंडक्ट करते हैं Aspiring Mind. Most of the companies Aspiring Mind को देता है. इसका टेस्ट का नाम है AMCAT, right? आपका भी एक AMCAT का टेस्ट होगा, एंट्री लेवल टेस्ट होगा, हम कराएंगे. और बहुत सारे कंपनी लाइक हैकर रैंक, हैकर अर्थ, हायर प्रो, ये सब कंपनी, मेटल मेरिट्रैक, ये सब कंपनी टेस्ट करते हैं. What happened? Somebody is laughing. Are you understanding? Please respond. Yes or no? Yes, sir. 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 Yes, कोई भी कंपनी किसी को भी दे सकता है, ऐसे फिक्स नहीं है. नेक्स्ट ईयर वो Aspiring Mind कनेक्ट किया, राइट. अब देखेंगे एक क्वेश्चन को एक मिनट ही मिल पाएगा. 20 questions 20 minutes 20 questions 25 minutes, राइट. 15 questions 15 minutes. मतलब लॉजिकल रीजनिंग, एनालिटिकल एबिलिटी, मतलब आपको जो मैंने क्वेश्चन दिया मैथमेटिक्स या क्वांटिटी एप्टीट्यूड हुआ, दैट्स कॉल्ड एनालिटिकल रीजनिंग. एक क्वेश्चन को एक मिनट आपको मिलता है सॉल्व करने के लिए. डेलॉट को भी Aspiring Mind कनेक्ट करता है, वही सेम 25 questions 25 minutes या मैक्सिमम 30 मिनट देगा. सो व्हाट आई एम गोइंग टू से दैट वन क्वेश्चन नीड टू बी सॉल्व इन वन मिनट टाइम. क्वेश्चन डिफिकल्ट नहीं रहता है, राइट. जैसे मैंने आपको क्वेश्चन बताया, अभी आप देख सकते हैं आई एम शेयरिंग द रिजल्ट. ये जो क्वेश्चन बताया, इज इट अ डिफिकल्ट क्वेश्चन? कम अगेन, ये डिफिकल्ट है क्या? नो सर. हाउ मेंटली अलर्ट यू आर, राइट. कितना कंसेप्ट जानते हैं, कितना जल्दी आप सॉल्व कर पाते हैं. तो ऐसे क्वेश्चन आपका एग्जाम आएगा, डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं आएगा, कभी भी डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं आएगा. यू कैन सी व्हाट यू हैव परफॉर्मड. एक मिनट जगह मैं दो मिनट टाइम दिया, फिर भी स्टूडेंट सॉल्व नहीं कर पा रहे हैं. सो डोंट वरी अबाउट इट. दिस इज जस्ट टू लेट यू नो वेर यू एग्जैक्टली स्टैंड एट द मोमेंट एंड डोंट टेक एप्टीट्यूड लाइटली. हो जाएगा, यस. एप्टीट्यूड आपको 5 मिनट दूंगा तो सोल्व कर लेंगे, उसको एक मिनट में सोल्व करना है. यू नीड प्रैक्टिस, दैट्स व्हाई आर गिविंग दिस क्लासेस टू यू, राइट. एक वीक में दो क्लासेस होगा. गाइस, दीज आर द टॉपिक्स ऑफ क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड. स्टूडेंट्स बहुत पूछते हैं मेरे को, सर और भी टॉपिक है, नेक्स्ट स्लाइड में है. ऑल ऑफ यू प्लीज टेक द स्क्रीनशॉट ऑफ दिस और फोटोग्राफ ले लीजिए. यू नीड टू राइट दैट इन द नोटबुक. आप जो नोटबुक बनाएंगे एप्टीट्यूड के लिए, उसमें ये सब लिखना है. बहुत सारे स्टूडेंट मेरे को पूछते हैं सर व्हाट आर द इंपॉर्टेंट टॉपिक्स. अभी भी पूछ रहे हैं आपको, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स क्या है, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स क्या है.
राइट. सो इम्पोर्टेंट अभी कुछ भी नहीं है और सब कुछ इम्पोर्टेंट है. क्वेश्चन कहीं से भी आ सकता है. यू शुड नो द बेसिक्स ऑफ ऑल द टॉपिक्स. यस ना ना कुछ ये शेयर नहीं करूंगा बिकॉज तो इसको शेयर करता हूँ तो स्टूडेंट क्लास अटेंड नहीं करते हैं. सो आई डिसाइडेड नॉट टू शेयर एनीथिंग. यू हैव टू बी अलर्ट एंड टू राइट एवरीथिंग. इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए. नेक्स्ट कंटिन्यू करता हूं मैं. प्लीज टेक द स्क्रीनशॉट. यू नीड टू राइट दिस इन योर नोटबुक. कभी भी मेरे को जिंदगी में मत पूछिएगा सर. मैं आपको बताया था व्हाट्सएप ग्रुप बनाने के लिए. अभी तक व्हाट्सएप ग्रुप बना नहीं है. ऑल द इन्फॉर्मेशन फॉर क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड एंड लॉजिकल रीजनिंग आई विल गाइड यू इन व्हाट्सएप बिकॉज ऑलरेडी टेलीग्राम ग्रुप का एक ऑफिशियल ग्रुप है. दिस इज अनऑफिशियल ग्रुप. ग्रुप बनाइए एप्टी ग्रुप 5A एप्टी ग्रुप 5B. दो ग्रुप बनाइए और उसका व्हाट्सएप का जो ग्रुप का लिंक है वहां पर भेज दीजिए. स्टूडेंट्स शुड ज्वाइन एप्टी ग्रुप 5B एप्टी ग्रुप 5A. थैंक यू वेरी मच. Somebody has done that. सर दोनों ग्रुप ज्वाइन करना है? ना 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 कोई ज्यादा स्टूडेंट है. एक ग्रुप में 250 स्टूडेंट रह सकते हैं. मैं दो ग्रुप में रहूंगा. ओके फाइन. ओम प्लीज राइट अ फुल नेम. ओम हैज फॉर्म द ग्रुप. ओके मतलब कोई ग्रुप ज्वाइन करना दोनों ग्रुप ही ज्वाइन करना पड़ेगा क्या? नहीं नहीं यार एक ही ग्रुप में ज्वाइन करो. ओके so please take the screenshot of this or photograph of this and post it in the group. Permutation, combination, probability, these are all higher maths question. आपको ज्वाइन करना पड़ेगा मतलब नहीं है. दिस इज नॉट ऑफिशियल. आप नहीं भी कर सकते हैं आपके मर्जी. आई एम सॉरी. हैव यू टेकन द स्क्रीनशॉट गाइज? यस सर. सर दोनों में से कोई भी एक ग्रुप ज्वाइन करेंगे तो चलेगा? यस यस देयर आर मोर देन 250 स्टूडेंट इसलिए दो ग्रुप है. सब ग्रुप में सारा इंफॉर्मेशन दिया जाएगा. डोंट वरी. और भी टॉपिक्स है इसको भी आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए. कितने सारे टॉपिक्स है आप दे सकते हैं. मैं किसमें क्या आएगा मैं आपको बताऊंगा अच्छी तरह से बताऊंगा. ऑल द कॉन्सेप्ट्स विल बी क्लियर. जो भी प्रॉब्लम है आप मेरे को बात. सर एक बार इसका प्रीवियस स्लाइड करेंगे. स्क्रीनशॉट नहीं ले पाया था. एक्चुअली प्रीवियस स्लाइड का स्क्रीनशॉट मिल जाएगा व्हाट्सएप ग्रुप में. दैट्स व्हाई आई एम मेकिंग. ओके सर. कोई लिया है व्हाट्सएप ग्रुप में भेज दीजिए प्लीज. आई एम नॉट जॉइंड. जो ओम है प्लीज ऐड मी इन द ग्रुप. माय फोन नंबर मैं आपको दे देता हूं. हु इज द एडमिन? ओम. यस सर. यस सर. Thank you very much. There's reasoning ka diya the topic number series, letter series, coding, decoding, blood relations, directions, admission test, logical Venn diagram, syllogism, sitting arrangement, non-verbal reasoning. ये सारे exam में आते हैं. Assessment के लिए बता रहा हूँ. और भी है मैं next slide में बताऊंगा आपको. ये सब लिखना है आपको. ये सारे topic prepare करना है आपको. Right, every day you need to solve for 15 to 20 minutes aptitude reasoning. Yeah, in a week, दो तीन बार अगर आप कर लेंगे एक घंटा भी हो जाएगा. बट पढ़ना है सॉल्व करना है. नहीं करेंगे तो नहीं बनेगा. हेलो सर. हाँ जी. मतलब कोडिंग या डिकोडिंग में कोड करना पड़ेगा? मतलब कोडिंग डिकोडिंग वो रीजनिंग का होता है. कोडिंग डिकोडिंग वो अलग है. रीजनिंग का कोडिंग डिकोडिंग अलग. इफ चेयर इज रिटन एज MSCP 1 हाउ इज टेबल रिटन? इस तरह इजी क्वेश्चन. शुड आई मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन? नेक्स्ट स्लाइड सॉरी. यस सर. यस सर. Yes, so, ये भी और कुछ टॉपिक्स थे जो जिसके लिए भी आपको प्रिपेयर करना है. थैंक यू वेरी मच. देखो कितना सारा कॉन्सेप्ट है. कितना सारा कॉन्सेप्ट को करना पड़ेगा. अगर आपके पास कुछ बुक्स नहीं है एप्टीट्यूड और रीजनिंग का बुक नहीं है. अगर है तो कोई बुक खरीदना जरूरत नहीं है. एप्टीट्यूड रीजनिंग का कोई भी बुक होने से चलेगा. एटलीस्ट 50 क्वेश्चन एक टॉपिक में होना चाहिए. ये जो मैं बुक दिया इसमें तीनों है सब्जेक्ट है. एप्टीट्यूड है, रीजनिंग है, वर्बल एबिलिटी है. एप्टीपेडिया पर्टिकुलरली प्लेसमेंट के लिए बनाया गया है. Day 1 कंपनी के लिए बनाया गया है.
इसका पैकेज मैंने बताया आपको 4 लाख का पैकेज है, इंफोसिस एक्सेंचर सीटीएस टीसीएस वगैरह में, इसके लिए हेल्प करेगा। हाँ जी सर, ग्रुप बी में वो स्क्रीनशॉट्स नहीं भेजे हैं, आप प्लीज भेज दीजिए ग्रुप बी में, कोई आप प्रिपेयर या आ गया वो, अब मेरे को नहीं आया तो मैं लास्ट में बताएगा आल्सो यू कौन सा प्लेस। यस यस सर, डू वी हैव टू गिव अटेंडेंस इन द गूगल फॉर्म शेयर्ड? या यू हैव टू मार्क अटेंडेंस। ओके ओके, दिस इज अवेलेबल इन फ्लिपकार्ट। अभी मेरे को कोई स्टूडेंट बता रहा था करीबन 500 रुपीज मिलता है इसमें, आता है 500 में। अगर आपके पास कोई भी बुक है एप्टीट्यूड LLR का, कोई बुक खरीदना जरूरत नहीं है। स्टूडेंट मेरे को पूछते हैं इसलिए मैं पहले से दे देता हूँ, 1000 बार आंसर करना पड़ता है स्टूडेंट को, आप जानते हो सर कौन सा बुक खरीदना है, क्या पेपर करना है, तो मैं सारे चीज अभी क्लियर कर देता हूँ। जो भी डाउट है मेरे को आप पूछ लीजिएगा, जितना भी कंसेप्ट है आपका, जितना भी क्वेरीज है, सारे क्लियर हो जाएगा। और एक बुक बता रहा हूँ, आपकी मित्रा, वो बुरी बुक आपकी पेड़िया था या आपकी मित्रा है, ये भी प्लेसमेंट के लिए है, डे वन कंपनी के लिए। डिफिकल्ट क्वेश्चन ज्यादा नहीं है, इजी टू मीडियम क्वेश्चन आएगा इसमें। आपकी मित्रा, अगर आप वेबसाइट फॉलो करना चाहते हैं एक m4maths.com है, इसमें प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन आपको मिलता है, बट क्वेश्चन कोई रिपीट नहीं होता है, ऑल द क्वेश्चन आर फ्रेश एंड न्यू। तो अगर आपको क्वेश्चन का जानना है टाइप क्या है तो आप यहां से जान सकते हैं, m4maths.com, या प्रैक्टिस करना चाहते हैं lofoya.com है, इसमें एप्टीट्यूड अच्छा दिया गया है, आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। मेरा एक वेबसाइट है rapted.com, www.rapted.com है, मैं बना रहा हूँ, कंप्लीट नहीं है, आप जाके देख सकते हैं। परसेंटेज का क्वेश्चन, प्रॉफिट लॉस का क्वेश्चन, दो टॉपिक ऐड किया हूं, मैं अच्छी तरह से बनाने की कोशिश करूंगा तब आपको बताऊंगा। Can I please request you to move on to the previous slide? I just want to check whether I took the screenshot. वो आपकी मित्रा आपको ग्रुप में मिल जाएगा। ओके। अगर आप एक अच्छा कोडर है आईटी कंपनीज के लिए, जो कोडिंग करना चाहता है, कोडिंग कंपनी में सॉफ्टवेयर कंपनी में जाना चाहता है, तो आपको गोल्डमैन सच एक कंपनी है जो कि पैकेज बहुत ज्यादा है, 20 लाख पैकेज है इसका, ये सब कंपनी हमकर विजिट करेगा, VMware, SAP, Labs, Amazon, Microsoft, Google, उसका ऑफ कैंपस भी होता है उसके लिए। लेकिन जो मैंने बताया आपका बुक, वो बुक सफिशियंट नहीं है, इसके लिए टेस्ट कंडक्ट करता है हैकर रैंक, राइट। इसमें क्लियरली लिखा गया August 22 को शायद एग्जाम है सच का, जो लोग कोडर अच्छे हैं राइट, उनके लिए ये ड्रीम कंपनीज है राइट। आप इसमें ज्वाइन करेंगे तो आपको पैकेज 15 लाख 20 लाख 25 लाख का पैकेज मिलता है। हाँ जी सर, दिस कंपनी come in our campus also? Yes, yes, our campus में भी आता है, अभी आप campus के लिए आपको 22 को, इस बार last time तो government से आया था, ये PPO लेता है, मतलब आपको internship देगा फिर placement देगा। सारे ETC भी eligible होता है इसमें? हाँ हाँ, ETC भी कभी कभी eligible है, कोई कोई नहीं है, I'm not too sure about it, but अगर आप software company बहुत रहते हैं जो कि eligible है, ETC लोग eligible है, मैड भी गोल्डमैन सच में नहीं होगा, आपको देख सकते हैं। गाइस अगर आपको ड्रीम कंपनी में जाना चाहते हैं तो इसके लिए इम्पोर्टेंट टॉपिक आपको बहुत सारा फॉर्म कम प्रोवाइड, मैंने आपको इजी क्वेश्चन बताया, उसका टॉप क्वेश्चन आएगा इसमें राइट। इसमें बेज रूल यूज होगा, प्रोबेबिलिटी का अगर आप जो जानते हैं, डिफिकल्ट रैंडम वेरिएबल यूज होगा राइट, ज्योमेट्री बैंक का डिफिकल्ट क्वेश्चन, अलजेब्रा, APGP राइट, ट्रिगोनोमेट्री, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री। अगर आप अच्छा कंपनी में जाना चाहते हैं तो आपको अच्छा पढ़ाई करना चाहिए, आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, पजल्स, एनालिटिकल रीजनिंग, ये सारे टॉपिक्स इंपॉर्टेंट है अगर आप ड्रीम कंपनी में जाना चाहते हैं तो ये सब के लिए अगर आप हम जो आपको प्रिपेयर कराएंगे, आप मैं जो पढ़ाऊंगा आपको एप्टीट्यूड और LLR पढ़ाऊंगा, वो डे वन कंपनीज के लिए स्पेसिफिकली होगा। ये जो ड्रीम कंपनीज है उसके लिए प्रिपेयर नहीं कर पाएंगे बिकॉज ऑफ टाइम शॉर्टेज, आपके पास टाइम नहीं, हमारे पास टाइम नहीं, इसके लिए स्पेसिफिक अगर आप ज्वाइन करेंगे इसके लिए हम एक पहले बताता रहा हूँ, ये पजल्स होता क्या है, अब ये क्वेश्चन तो सॉल्व करके आए हैं, ये परमुटेशन, ज्योमेट्री, ट्रिग्नोमेट्री, ये पजल्स और एनालिटिकल रीजनिंग का मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ, स्टूडेंट को पता नहीं होगा कि किस तरह क्वेश्चन आता है। देखो ये एक प्रॉब्लम सॉल्विंग क्वेश्चन है, इसको सिटिंग अरेंजमेंट भी बोलते हैं, पजल्स भी बोलते हैं राइट। ये इसमें एक और दो क्वेश्चन रहता है, यू नीड टू सॉल्व दिस, इसको सॉल्व अरेंजमेंट करना है, इसमें ब्लड रिलेशन भी है, अरेंजमेंट भी है, दोनों को मिलाकर अरेंजमेंट करते हैं, आपको 5 मिनट मिलेगा सॉल्व करने के लिए इस तरह क्वेश्चन को राइट। और एनालिटिकल रीजनिंग क्या होता है, एक पैराग्राफ दिया जाता है तो पूछा जाता है व्हाट इज ऑथर्स अजम्पशंस राइट,
these are all our analytical questions, assumptions, inference questions, right? Statement, argument questions. These are all analytical questions. These are really difficult. ये आपको हम इस क्लास में नहीं पढ़ा पाएंगे because this is too vast, right? हम जो बेसिक पढ़ाएंगे इसमें 80% कंपनीज के लिए आपको काम में आएगा. अगर आप इसके लिए प्रिपेयर करना चाहते हैं, यू हैव टू प्रिपेयर फॉर कैट. कैट 22 के लिए हम एक स्पेशल बैच कर रहे हैं IMS के साथ टाई अप करके, जिसका कोर्स फीस बहुत कम है. अगर आप उनका कोर्स फीस 44,000 है, हमारा किट के लिए वो ओनली 21,889 है, राइट? अगर आप इंटरेस्टेड है तो इट्स नॉट कंपल्सरी, इट्स ऑप्शनल. गेट के लिए भी हम ग्रुप बनाए हैं. गेट के लिए अगर प्रिपेयर करना चाहते हैं तो मैं आपको गेट का भी ग्रुप दे दूंगा. ये अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं वो कैट का ग्रुप, जस्ट मिनट प्लीज, मैं उसको चार्ट में डाल लेता हूँ. एक पर्टिकुलर ग्रुप बनाया गया है व्हाट्सएप ग्रुप, दोज वांट टू प्रिपेयर फॉर कैट ओनली. अगर आपको अच्छे तरह एप्टीट्यूड रेलार डिफिकल्ट क्वेश्चन तैयार करना है तो आपको मैं लिंक में दे दिया व्हाट्सएप में, सॉरी चार्ट में. अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो यू कैन ज्वाइन दैट ग्रुप, राइट? यहाँ पर आपको अच्छे डिफिकल्ट क्वेश्चन प्रिपेयर किया जाएगा, राइट? गेट का ग्रुप आप जानना चाहते हैं, गाइस आर यू देयर इन द गेट ग्रुप? गेट में है क्या सर? तो सर वो व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करने से पहले तो सर वो कोर्स में इनरोल करना जरूरी होगा ना? नहीं, इनरोल करना भी जरूरी नहीं है. आप गेट का इन्फॉर्मेशन मिलेगा, डेमो क्लास मिलेगा. अगर आप इंटरेस्टेड है तो ज्वाइन करेंगे. गेट का ग्रुप लेकिन सर, गेट वाले का लिंक आप चैट बॉक्स में दे सकते हो. गेट में सर फुल हो गया. गेट में अभी टेस्ट कराया था, वो ग्रेड अप के साथ आया. सर फुल हो गया. गेट का फुल हो गया क्या? सर कैट वाला भी फुल हो गया. कैट वाला यस सर. गाइस इफ आर नॉट इंटरेस्टेड डोंट बी इन द ग्रुप. सो क्लियरली आई एम राइटिंग दिस. अगर आप इंटरेस्टेड नहीं है तो बेकार में जरूरत नहीं है, तो ऐसे जरूरत भी नहीं. अगर आप अगर चाहते हैं कि नहीं मैं अच्छा करूं तो उसके लिए जस्ट मैं प्लीज गेट के लिए मैं दे देता हूं. गेट का अगर फुल हो गया तो लाव अनदर ग्रुप, आई डोंट नो. गेट का वी हैड टाई अप विथ ग्रेड अप, राइट? ग्रेड अप के साथ कोर्स फीस उसका 50% है, लेस देन 55% डिस्काउंट में है. एज एन इलेक्ट्रॉनिक स्टूडेंट आई वुड सजेस्ट यू टू ज्वाइन गेट कोचिंग. देखिए आपको नेक्स्ट 22 का दे सकते हैं, 23 का भी दे सकते हैं. टू ऑप्शंस यू हैव. आई डोंट नो वेदर इट इज फुल और नॉट, देख लीजिएगा. दिस इज द लिंक. Sir, do we have restriction after joining, if we want to join in 23 while our batch? I don't understand. Come again. This was the group for the 2022 exam, right? I'm asking for the exam in... Which one? Yes, sir, CAT and GATE. CAT or GATE both. एक फिर भाई बताइए. GATE के लिए दो options हैं आपके पास. GATE 22 के लिए course fees है, GATE 23 के लिए course fees है. बिकॉज गेट होता है आपका जनवरी महीने में. कैट जो होता है वो आपके लिए परफेक्ट है. कैट 22 आप ही देंगे, इसलिए एक ही ग्रुप बनाया गया है. गेट आप 22 में दे सकते हैं, 23 में भी दे सकते हैं. आर यू गेटिंग? इसके लिए दो. यस सर, मैं वही पूछना चाह रही थी. सर ये ग्रुप फुल हो चुका है. गाइस गेट के लिए फिर कोई अगर फुल हो चुका है, कैन एनीवन प्लीज फॉर्म ए न्यू ग्रुप फॉर कैट 22? मेरे कार्ड पर सर गेट गेट के लिए ग्रुप बना दीजिए प्लीज. गेट के लिए ग्रुप बना दीजिए. कैट के लिए प्रेफरेबल है सर, ग्रुप बना दीजिए. कोई जो इज इंटरेस्टेड फॉर कैट प्लीज मेक अ ग्रुप फॉर कैट, एंड जो इज इंटरेस्टेड फॉर गेट प्लीज मेक अ ग्रुप ऑफ गेट. मैं उसको ऑफिशियल कर दूंगा. दीज आर ऑफिशियल ग्रुप्स. गाइस एनी डाउट एनीवेयर प्लीज आस्क मी. जो मैंने आपको बताया कैसे आपका प्लेसमेंट होता है, सर द ग्रुप फॉर गेट एग्जाम इज फुल. गेट वाला नया बनाइए सर, ठीक है? नया बना दीजिए प्लीज. कोई बना दीजिए मेक मी एडमिन. ये कौन सा वाला प्लीज राइट डाउन हर्षित. ये गेट या कैट कैस कौन सा वाला? सर गेट कैस. गेट 22-23 आप बना दीजिए. गेट वाला लिख दीजिए वहां पर गेट करके. दिस इज फॉर गेट, राइट? सर
हाँ जी सर, बट कैट का एग्जाम तो ग्रेजुएशन के बाद होता है ना? नहीं, लेट मी मेक इट क्लियर. सी कैट एग्जाम होता है नवंबर में. कैट 22 जो ग्रुप बनाया गया है, मैं लेट मी टेल यू, लेट मी गो टू दैट स्लाइड, कैट का स्लाइड. यप, इज माय स्क्रीन विजिबल टू ऑल ऑफ यू? यस सर. देखिए ये जो कैट एग्जाम होता है, ये कैट एग्जाम होता है नवंबर में. आप नवंबर में एग्जाम देंगे, नवंबर 22 में, अभी 21 चल रहा है. इसका रिजल्ट आएगा जनवरी में, राइट? जनवरी 23 में आएगा रिटन टेस्ट का. फिर उसके बाद जीडीपीआई होगा. जीडीपीआई होता है करीबन मार्च अप्रैल में होता है, राइट? तब मई में जून में फाइनल रिजल्ट आता है, जो कि तब तक आप क्लियर कर लेंगे. मई 2023 में आप ग्रेजुएट होंगे या नहीं होंगे, बताइए. Yes, sir, हो जाएंगे तब तक. इसलिए आपको वो कैट 22 देना है, जिसका रिजल्ट फाइनल रिजल्ट मई 23 तक आ जाएगा. तब तक आप ग्रेजुएट बन जाएंगे, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं IIMs और जो भी आपका लाइक इंस्टीट्यूट में होगा, अच्छा इंस्टीट्यूट आप वहां पर ज्वाइन कर सकते हैं. गेट क्या होता है? गेट थर्ड ईयर में भी दे सकते हैं, फोर्थ ईयर में दे सकते हैं, राइट? तो सर, बट अगर किसी रीजन की वजह से ग्रेजुएट नहीं हो पाए टाइम पे, तो फिर सर उसका क्या होगा? तो उसका नेक्स्ट ईयर देंगे आप. ये आपका तो फिर से 23 में नवंबर में देना होगा. हाँ, क्या 23 में देंगे? लेकिन ये कोचिंग तो आपको हेल्प करेगा ना. Yes. गेट के लिए कितना मतलब फीस लगेगा? गेट के लिए जितना भी कोर्स फीस आप ऑनलाइन में देखिए, ग्रेड अप के साथ टाई अप किया गया है, राइट? ग्रेड अप के साथ जितना भी वो कोर्स फीस आप स्टूडेंट से ले रहे हैं ऑनलाइन में, उसका 55% डिस्काउंट किट के लिए है, स्पेशली फॉर किट टाइप के. मतलब जितना भी कोर्स फीस है उसका 45% आपको मिल रहा है. यस. ओके, कैट का ग्रुप कोई बनाया तो लिंक दीजिए प्लीज. एन आर्मी ओवर देयर, कैट 22 ग्रुप बी ले सकते हैं. एनी अदर डाउट गाइस, एनीवन? सर, कैट का एक तो जो ग्रुप था सर, उसमें फुल हो गया है, तो सेकंड ग्रुप बना दिया गया है शायद. कोई बना सेकंड ग्रुप? सर, यस सर, चैट में से डाल दिया. हर्षित बना है कैट के लिए ग्रुप, प्लीज ज्वाइन दैट ग्रुप. Add me or sit in that group. Yes, sir. तो आपको सारे इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा वहां पर. Guys, मैं आपको परसेंटेज से शुरू करूंगा आज. आप नोटबुक निकालिए सब. परसेंटेज जाने से ये पांच टॉपिक आप क्लियर कर पाएंगे. Right, these five topics: परसेंटेज, प्रॉफिट एंड लॉस, सिंपल इंटरेस्ट, कंपाउंड इंटरेस्ट, डेटा इंटरप्रिटेशन. ये सारे परसेंटेज के ऊपर बेस्ड है. Particularly DI, data interpretation. This is a topic in what CAT. मतलब this is a separate paper in CAT, DILR. इसका कोई concept नहीं होता है. Concept होता है percentage का. Percentage concept जानने से आप DI के question कर पाएंगे. करीबन 80% question of DI based on percentage question. Percentage concept. और एक concept है ratio. Percentage plus ratio मिलाकर DI questions बनता है. इसका questions practice कराऊंगा मैं. Easy to medium questions. पर इसका लेवल 1 से लेकर लेवल 10 तक क्वेश्चन है, बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चंस भी है. तो ऑल डिपेंड्स वेयर एग्जैक्टली स्टैंड एट द मोमेंट. आप खुद को टेस्ट कीजिए, देखिए कि आप कितना जानते हैं कॉन्सेप्ट, कितना सॉल्व कर पाते हैं. दैट्स व्हाई आई विल स्टार्ट विद परसेंटेज, बिकॉज इट्स वेरी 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 इंपॉर्टेंट. परसेंटेज, प्रॉफिट एंड लॉस, ये सब क्वेश्चन आते हैं. सिंपल इंटरेस्ट, कंपाउंड इंटरेस्ट, डेटा इंटरप्रिटेशन, सारे एग्जाम में ये क्वेश्चन सब आते हैं. लेसन से लेकर क्या तक साथ में आता है. मैं जो यहाँ पर पढ़ाऊंगा आपको, फिफ्थ सेमेस्टर, सिक्स सेमेस्टर, करीबन मेरे को 30-60 आवर्स मिलेगा. लेकिन कैट में जो पढ़ाएगा आपको 270 या 300 आवर्स के क्लासेस है. वो 300 घंटा का क्लासेस, मतलब आपको इतना एक्सटेंसिवली पढ़ाया जाएगा पर्टिकुलर इसके बेस पर. चलिए, लेट्स स्टार्ट विद परसेंटेज. गाइस, प्लीज राइट इट डाउन. आप नोटबुक नया बनाइए परसेंटेज का, ये सब लिखिए. ये आपको जानना पड़ेगा परसेंटेज क्लियर करने के लिए. आई हैव टू म्यूट ऑल ऑफ यू. I'm giving 1 minute time. Please write down this. इसका स्क्रीनशॉट भी लीजिए, बट लिखिए. ये मैं लिखने के लिए टाइम दूंगा आपको. गेट के लिए ग्रुप बन गया, गेट 22-23. प्लीज मेक मी एडमिन. Who was admin over there? Yes. ठाकुर साहब, प्लीज एडमिन बना दीजिए मेरे को गेट का.
थैंक यू. क्या नाम आपका ठाकुर साहब? सर हर्षद साहब. ग्रुप बी बना दिया हूँ मैं. एक सर को ऐड कर दे रहा हूँ गेट का, वो आपको हेल्प करेंगे. वो गाइस हैव रिटन दिस, सब लिख चुके हैं. सर जस्ट अ सेकंड. यस यस. क्या 22 है ये? क्या 22 है, नॉट 23. दिस इज ग्रुप बी. थैंक यू वेरी मच. गेट थर्ड में क्या लिख प्रेरणा, व्हाट इज योर क्वेश्चन सर? गेट थर्ड थर्ड ईयर. या थर्ड ईयर तीन चल रहा है वाले. दैट्स ट्रू. ड्रीम कंपनीज के लिए जो हार्ड क्वेश्चन है वो कहाँ से कर सकते हैं? वो आप कैट के लिए जो बुक्स होते हैं वो कैट के लिए बुक्स से प्रिपेयर कर सकते हैं. तो फिर सर कैट का ग्रुप ज्वाइन कर जाए उसके लिए? सो सी आई एम नॉट टेलिंग दिस इज ऑप्शनल. आई एम टेलिंग यू आपके पास क्या क्या ऑप्शन है अभी, राइट? ऑप्शन में बता रहा हूँ. अगर आपके पास कॉन्सेप्ट्स है जो जो टॉपिक मैंने बताया, तो नो नीड टू ज्वाइन एनी ग्रुप. उसमें तो फिर आपको पैसा देना पड़ेगा, वो तो अलग आईएमएस कंडक्ट कराता है, कोई ग्रेड अप कराता है. उनके लिए हम कंडीशन करके 50% डिस्काउंट ले आए हैं, बट ऐसा नहीं कि आपको उसको पैसा तो देना पड़ रहा है. चलो गाइज, परसेंटेज इज वेरी सिंपल. परसेंट मीन्स आउट ऑफ 100, 10% मीन्स आउट ऑफ 100 इज 10. Suppose in a class 10% student play football, अगर 40 student होंगे तो 4 student होंगे तो 6 student. Comparison अच्छा होता है. एक shopkeeper के पास different item रहता है, right? So profit अगर वो 20% रखना चाहता है तो उसका profit इसी हिसाब से देगा. 20% उसका एक mark है, एक baseline है, उसको 20% करना है. तो percentage का knowledge होना चाहिए. PPT मिलेगा? No, PPT नहीं मिलेगा. Repeatedly I'm saying, please don't disturb. मिलेगा तो स्टूडेंट क्लास अटेंड नहीं करते, क्योंकि इस तरह का क्वेश्चन, ये एक प्लेसमेंट का क्वेश्चन है. देखो इस तरह का क्वेश्चन आपको सॉल्व करना है, एक क्वेश्चन को पढ़ के समझ के सॉल्व करना है. आपको टाइम मिलेगा 1 मिनट 30 सेकंड मैक्सिमम. एक मिनट 30 सेकंड मिलता है. डोंट सॉल्व दिस, आई एम जस्ट शोइंग वन सैंपल ऑफ क्वेश्चन कि कैसे एग्जाम में आता है परसेंटेज का क्वेश्चन. यस एक्सक्यूज मी सर. यस यस सर. कैन यू प्लीज गो टू द लास्ट स्लाइड वंस? अमरनाथ जो भी क्वेश्चन है आप मेरे को लास्ट में पूछेगा. गेट में क्वेश्चन मीडियम टू डिफिकल्ट आता है, इजी नहीं आता है, मीडियम आता है. कोई कोई क्वेश्चन डिफिकल्ट भी आता है. लास्ट साइड ये एग्जांपल है. व्हाट इज परसेंटेज, वेरी बेसिक कंसेप्ट, बच्चा वाला कंसेप्ट है, इसलिए मैं उसको ज्यादा ध्यान नहीं दिया. सो दिस काइंड ऑफ क्वेश्चन विल बी गेटिंग, जल्दी सॉल्व करना है. मैं बताऊंगा आपको, मैं उसको स्किप कर दिया बिकॉज आई विल कम बैक टू दैट क्वेश्चन वन सेकेंड. So guys, please write down in a notebook percentage calculation, how to calculate percentage. So one question I've given you on the screen, please send me the answer to me. Mark the answer to me, not to everyone. Mark the answer to me. Galat hoga to chalega, but all of you should. Don't use calculator. Calculator is not allowed in the campus placement exam. If you're using calculator, then you're cheating yourself. Sir, should it be up to the perfect decimal place or approximation? Yes, exact number. I'm getting so many answers. Some are correct, some are wrong. No problem, guys. I'm just expecting one answer from you. 30 seconds ho gaya. You still are calculating. Thank you very much. Those are using calculator. Please don't do that. Sir, answer ka? Answer mein bataunga. Answer mein bataunga. Please stop writing. Time is over. Please stop writing. Stop. Sir, answer कहाँ भेजे? कहाँ
आंसर चार्ट में भेजना है, कहां भेजते हैं क्या? 787 कैसे हुआ विनीत? 787 कैसे कैलकुलेट किया तुम? चलो स्टॉप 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 गाइस, इसको अगर सॉल्व करना है 44 बाय 100 इनटू 820 कैंसिल करना है, 00 मल्टीप्लाई करना है, 44 इनटू 82 डिवाइड बाय 10 करना है, दिस जनरल मेथड। इसको ना करके शॉर्टकट में आप 3 सेकंड में कर सकते हैं। कैसे ना? 328 प्लस 32.8 आंसर इज 360.8। 360.8 जो लोग बोले हैं वो सही आंसर है। बहुत लोग 368.8 बोले हैं, राइट करीबन 50% ज्यादा लोग 360.8 बोल रहे हैं, बाकी लोग तो गलत बोल रहे हैं। कोई 320 बोल रहा है, कोई 381 बोल रहा है, कोई 404 बोल रहा है, राइट 360 कोई बोला है, 36.4 बोल रहा है। इसको ये कैसे हुआ? लेट मी जस्ट एक्सप्लेन इट टू यू। 328 कहां से आया ना? 4 into 82 कर दिया मैंने। 82 इज 10% हो गया। अगर 82 4 ऑफ मल्टीप्लाई करें तो 40% हो गया। 1/10 ऑफ 40 इज इक्वल टू 4, तो 32.8 ऐड कर देंगे तो आपको मिलेगा। अगर समझ में नहीं आया तो डोंट वरी, ऑल ऑफ यू प्लीज राइट डाउन, आई विल कम बैक टू दैट क्वेश्चन वन सेकंड। मेथड का नाम है 100 बेस मेथड। आप नोटबुक में लिखिए प्लीज, ऑल ऑफ यू राइट डाउन इन द नोटबुक। सर एक बार प्रीवियस स्लाइड कीजिए ना। प्रीवियस स्लाइड में जाऊंगा बेटा, रुक जाओ, मैं उसमें और बार जाऊंगा, अभी मैं समझाया नहीं। मेथड का नाम है 100 बेस मेथड। इसको लिखिए कॉपी में, मैं इसको टाइम दे रहा हूँ। जिसको लिखना है मैं टाइम दे रहा हूँ, आपको लिखना पड़ेगा। और आप नहीं लिख रहे हैं दैट इज योर लॉस। बाद में लिख दूंगा, स्क्रीनशॉट ले लूंगा, ऐसे नहीं होता है। 100 बेस मेथड मतलब 100% ऑफ द नंबर इज द नंबर इटसेल्फ। आर यू अंडरस्टैंडिंग? यस सर। यस सर। यस। फिफ्टी परसेंट में नंबर क्या होगा बोलिए? हाफ ऑफ द नंबर। यस, हाफ ऑफ द नंबर। ऑल ओवर अंडरस्टैंडिंग। 50% इज 410। यस सर। यस सर। 10% 1/10 ऑफ द नंबर। 1/10 एक डिजिट आप दाएं तरफ से एक डिजिट में यहाँ पर डेसिमल बैठा दीजिए, यहाँ से एक डिजिट छोड़ दीजिए, डेसिमल डाल दीजिए। सपोज 1284 उसका 10% होगा 128.4, 1% होगा 12.84। Are you understanding all of you? Yes. Yes, sir. तो एक नंबर का 100% जाना है, 50% जाना है, 10%, 1%, what is 5%? Tell me once again. 5%. 41. 82 होगा उसका half होगा 5%. तो within nano second, within fraction of second, it must come to your mind. What is 100%, 50%? 10%, 1%, 2%, what is 2%? 16.4, right? Yes, yes, sir. So, ये है आपका 100 base method, right? Suppose एक number है 2480. Can anyone tell me what is 100% of 2480 quickly? 2480. कितना होगा? 1240. Right. What is 10% quickly? 248. What is 5%? 24.8. All of your understanding, please give me a big yes. Yes or no? Yes, sir. कोई भी नंबर का 100%, 50%, 10%, 1% जानना चाहिए, right? So, वो जो एग्जाम्पल देखा रहा था, जो लोग चाहिए था वो समझ में नहीं आया, मैं और बार बता रहा हूँ। 44% कैसे निकाला? What is 10%? Tell me, जल्दी बोलो, what is 10%? 82 मल्टीप्लाई 4 दो 8 4 32, ये 40% हो गया। 10 into 4, यस सर, उसका 4% इज 1/10, इसका 1/10 है 32.8, इसको ऐड कर देगा आपको मिल जाएगा 360.8। आर यू अंडरस्टैंडिंग? प्लीज रेस्पॉन्ड यस और नो। मल्टीप्लाई करेंगे तो 328 हो गया। 40% 40% का 1/10 होता है 4, तो 328 का 1/10 होता है 32.8, इसको ऐड कर देंगे तो आंसर हो जाएगा 360.8। नाउ यू कैन टेक द स्क्रीनशॉट, यू कैन अंडरस्टैंड इट नाउ ऑल ऑफ यू। यस और नो? फॉर 1% तो वैसे कर सकते हैं। 40 का 1/10 4 है या नहीं है? अरे 40 डिवाइड बाई 10 इज 4 और नॉट?
माइनस 4% कर देंगे तो माइनस करेंगे तो 36% हो गया. आर यू अंडरस्टैंडिंग? प्लीज रेस्पॉन्ड. सो दिस मेथड इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मेथड. देन वी विल मूव टू मेथड नंबर टू. राइट, मेथड नंबर टू में मैं जाऊंगा बिकॉज this method is not sufficient to solve all the questions. Like a fractional method. For example, if I'm asking to find 25%, agar general method mein karenge aisa hai. But 25%, all of you must be knowing that 2500 is 1/4. Yes or no? Yes, sir. Yes. Ye percentage iska corresponding fraction aapko yaad rakhna hai. Tab ja kar aap jaldi kar. 1/4 of 40 is 10. To waisa 11 1/9% agar main puchunga, 11 1/9% solve karunga, that will be 1/9. राइट, अगर इसको 1/9 याद रख लेंगे तो 1/9 ऑफ 45 इज इक्वल टू 5, वी कैन डू इट इन माइंड. डोंट राइट दिस, बट आर यू अंडरस्टैंडिंग व्हाट आई एम गोइंग टू से? यस सर. आपको फ्रैक्शन याद रखना है, लिखिए, कॉपी में लिखना पड़ेगा. ऑल ऑफ यू प्लीज राइट डाउन परसेंटेज एंड इट्स फ्रैक्शंस. फॉर एग्जांपल 1 मींस 100%, 1/2 मींस 50%, 1/3 मींस 33 1/3. इसको नीचे नीचे जैसे लिखा गया वैसे नीचे नीचे लिखिए, नॉट इन द साइड. साइड में आपको और फ्रैक्शन दूंगा. All of you please write down one below another. Easy hai, all of you must be remembering this. चलो नेक्स्ट मैच बोल चल. 1/6, 1/7, 1/8, 1/9, 1/10. ऑल ऑफ यू राइटिंग या नॉट? यस सर. यस सर. प्लीज राइट डाउन एंड व्हेन वी आर डिफिकल्ट नहीं है. 1/6 इंपॉर्टेंट है. 16 2/3 हो सकता है, 16.66, 16.67 और 17 अप्रोक्सीमेटली 17. 1/7 is 14.28 or 14 equal to 1/7. 1/8 is equal to 12.5. 1/9 is equal to 11. 1/9 or 11.11. 1/10 is equal to 10%. I have written. Should I move to the next slide? Yes, sir. Yes. Please take the photograph of this. Those who are not able to write, they can post it in the group. Some are very slow. Some are not writing. I know. We could look maybe. इसका इंपोर्टेंस आप तब समझेंगे जब आप डेटा इंटरप्रिटेशन सॉल्व करेंगे. गाइस, ऑल ऑफ यू हैव नॉट मेड द अटेंडेंस, प्लीज कैन एनीवन अटेंडेंस जो फॉर्म दिया था पहले, कोई अगर ग्रुप चार्ट में भेज सकते हैं यहाँ पर. नेक्स्ट इज 1/11 इज 9 1/11 और 9.09. 1/12 इज 8 1/3 और 8.33. 1/13 इज 7.69. इसको लिख दीजिए. जो लोग अटेंडेंस फिलअप नहीं किए हैं प्लीज डू दैट. थैंक यू वेरी मच ऑल ऑफ योर शेयरिंग. Should I move to the next slide? ये याद रहेगा आपको. 1/11 is 9, 1/11 or 9.09. 1/12 है 1/6 का. 1/6 is 16.66. उसका आधा 8.3. 1/14 है 1/7 का. वो है 14.28 या 7.1. 1/15 is very important. 6 2/3 or 6.67.
1/16 is 6.25%. ये simple interest, compound interest, DI में बहुत काम आता है. Is it over? Should I move to the next slide? Yes, sir. ये आपको पूरा mock up कर देना है. Can anyone tell me now, Mike, what is 1/11 in percentage? मल्टीपल जान पाएंगे. 1/3 अगर 33.33 है, 2/3 उसका डबल होगा 66.66 और 66 2/3. लिख दीजिए जहां पर 1/3 लिखे उसका साइड में लिखिए. Have you written this? Yes, sir. 1/4 अगर 25 है, 3/4 होगा 75, उसका साइड में लिख दीजिए. Can someone send the class group link, please? क्लास ग्रुप को ग्रुप बी का भेज दीजिए. अगर आप जानते हैं 1/8 12.5 है, 3/8 होगा 37.5, 5/8 62. इसका 3 times 5 times and 7 times. दिस आर वेरी इंपॉर्टेंट फ्रैक्शंस व्हिच आर यूजुअली यूज्ड इन सॉल्विंग क्वेश्चंस. दैट्स व्हाई आई एम गिविंग. इसको पूरा मॉकअप कर दीजिए, 2-3 बार लिख दीजिए. बहुत इंपॉर्टेंट है. 1/9 और 11.11 है, 2/9 होगा 22.22, 4/9 होगा 44.44, 5/9 होगा 55.55. ऐसे सारे जितना फ्रैक्शन लिखे उसका मल्टीपल आप खुद लिख सकते हैं. जितना इंपॉर्टेंट फ्रैक्शन है मैं आपको दे दिया यहाँ पर. Have you written, guys? All of you, लिखे या नहीं लिखे? Yes, sir. Written. Yes, sir. Yes, sir. Thank you very much. Guys, जो WhatsApp group बना, don't discuss anything in the official group कि हमारा WhatsApp group क्या है वगैरह वगैरह. So WhatsApp group is unofficial group. All of you try to find the answer of this and send it to me personally, privately, not to everyone. Mere ko mark kijiye. Not to everyone. Don't use calculator. Calculator use karenge, you are cheating yourself. Simran has sent me the answer. Thank you, Simran. Very good. Is the method helping you, Simran? Yes, sir. Satkriya ka answer galat ho gaya, Sarman ka answer galat ho gaya, Anvesa ka answer galat ho gaya. Bahut log galat answer de rahe hain. No problem. Aisa aisa sahi hoga, Arunima sahi hai, Sahir galat ho gaya, Saptarshi galat ho gaya. Koi problem nahi. Jaldi mein galat kar lete hain, Sachit ka galat ho gaya. ओके, इतना भी जल्दी मत करो कि गलत कर लो. पहले एक्यूरेसी देन स्पीड. ये बहुत से स्टूडेंट गलत दे रहे हैं. चलो 10 seconds मोर. सुस्मिता का सही है, आदर्श का सही है, अदिति गलत हो गया. अदिति 578 कहां से आएगा? चलो टाइम इज अप. स्टॉप राइटिंग नाउ. स्टॉप राइटिंग आंसर्स. 102.8 इज द करेक्ट आंसर. 578 कहां से आएगा आपको? मैक्सिमम तो 220 नंबर है. 220 से माइनस होगा तो 220 से कम आंसर आएगा, 110 से कम आंसर आएगा. आपका 500 700 कैसे आंसर आ रहा है, कैसे सॉल्व करें आप? गाइस इसका दो सेकंड लगेगा सॉल्व करेंगे. 110 माइनस 2.2 माइनस 5 इज द आंसर. ये जो
किसने लोग को समझ में आ रहा है 110 माइनस 2.2 माइनस 5 समझ में आ रहा है आपको? Yes, sir. Yes, sir. अगर आप यहाँ तक समझ में आ रहा है देन यू हैव 45 वाला बताइए ना एक बार, ये ना बताऊंगा, ये जिसको समझ में आया वो दो तीन सेकंड में कर सकते हैं। कैसा आया मैं आपको बता रहा हूँ डिटेल में, राइट? व्हाट इज 50%? टेल मी 50% क्या है? 110. व्हाट इज 1%? 2.2. माइनस कर दिया, वो कितना परसेंट मिलेगा? 49%, राइट? 49% होगा 107.8. 11 1 by 9% फ्रैक्शन में क्या है? 11 1 by 9% 1 by 9. 1 by 9 और 45 क्या होता है बताओ? 5. सो 107.8 माइनस 5 इज 102.8. तो इतना सारा मैंने आपको समझाने के लिए बताया, बट आपको ये मन में करना है, ये सब आपको सॉल्व नहीं करना है, आपको इतना ही लिखना है। अरे अंडरस्टैंडिंग प्लीज रेस्पॉन्ड, यस और नो? यस सर। जल्दी हो रहा है? जल्दी हो रहा है? Guys, it's already 8:30, so I have to stop because I have got another class. Thank you very much. I hope you have enjoyed my class. Write down your feedback in the chat box. कैसा लगा आपको class? कोई भी question आप group में मेरे को पूछ सकते हैं. And I'll be there to help you till you are placed. This is my commitment. Let me tell you. Whatever doubts you will have in logical reasoning aptitude, वो group में place करेंगे. सारे student को solve करना पड़ेगा. नहीं तो नहीं कर पाएंगे तो मैं कराऊंगा. So, yeah, if you have any doubt, you can ask me. Yeah, thank you, very good. सब वो gate वाला group full हो गया तो उसके कुछ alternative groups है क्या? Gate के लिए second group है. Please आप share the link. Yeah, please share the link of gate जिसके पास gate group है. Please be online for 2 minutes time. Thank you very much. All of you. Excuse me, sir. Yeah. Thank you, sir. Yeah, thank you very much. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you very much. Thank you, sir. Thank you, sir. Bhabhi, thank you. Excuse me, sir. Yes, yes. Sir, अगर core company से place हो गए तो उसके लिए अलग करना पड़ेगा क्या? वो ये नहीं, मैंने core company में place हो मतलब sir. Question सही पूछेंगे तो मैं answer बता पाऊँ. Yeah, thank you very much. मतलब कोई भी कर लेंगे तो होगा क्या? व्हाट इज योर क्वेश्चन? कोर कंपनीज के लिए किस टाइप का क्वेश्चन है? कोर कंपनीज के लिए आपका कोर कंपनी का जो इलेक्ट्रॉनिक्स का जो कॉन्सेप्ट है वो आता है, प्लस एप्टीट्यूड रीजनिंग और इंग्लिश भी आता है. मतलब कौन सा बुक फॉलो करना पड़ेगा? हाँ, वो कोर कंपनी के लिए जो बुक है वो सही है, उसके साथ आपका कोर कंपनी के लिए आपका इलेक्ट्रॉनिक्स का सब्जेक्ट आएगा, याद रखो. हाँ हाँ,